बोन है, कील बोन वो बिल्कुल निकली हुई है, मीन्स के बिल्कुल इसको सीवियर किस्म की वीकनेस हुई हुई है, ठीक है, क्योंकि इसने खुराक छोड़ी हुई है। जब परिंदा खुराक छोड़ देता है तो इसकी ये देख लें किस तरीके से ये हड्डी निकल आती है, ठीक है, ये इसका टिपिकल साइन है। और इसकी बीठें ये जो जिस तरह आप दिखा रहे हैं इसमें थोड़ा बहुत ब्लड भी आ रहा है और सफ़ेद हुई हैं, ठीक है। ये जैसे इंसानों में टाइफाइड होता है इसी तरह इनमें भी जो है एक टाइफाइड समझ लें एवियन का, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि गैस्ट्रोएंटराइटिस हो जाता है, ठीक है, और आंतों में ज़ख़म हो जाते हैं और परिंदा जो है वो खाना पीना छोड़ देता है और चंद दिन में एक्सपायर हो जाता है अगर इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट ना किया जाए।